नमस्कार साथियों। आज मैं उसी पेड़ के बारे में एक बार फिर बताऊंगा जो मैंने वीडियो डालना शुरू किया था। तो सबसे पहले मैंने इसी का वीडियो डाला था। वो वीडियो हमारा किसी कारणवश डिलीट हो गया, तो इसके बारे में मैं दोबारा बताऊंगा आपको। इसे बोलते हैं बलिया घुमड़ो। इसे बलिया घुमड़ो बोलते हैं और इसमें गंध आती है, तो इसे बलिया घुमरो बोलते हैं। यह है बलिया घुमरो। और इसे कुछ लोग काली तुलसी भी बोलते हैं। इसमें गुंफेदार बीज आते हैं, ये बड़ा हो जाता है, कुछ दिन बाद इस पर बीज आएगा और फल लगेगा। तो मैं बताऊंगा बच्चों की सर्दी के लिए। जिन बच्चों के सर्दी लग जाती है, निमोनिया की शिकायत होती है, तो उनके लिए करना क्या है, इन पत्तों को लेना है। इनके पत्ते तोड़ लें। ध्यान रहे कि कोई भी जड़ी बूटी लें तो नमन करके लें। और इन पत्तों को तोड़ के इनका रस निकाल के देसी घी में मिला के, गाय का घी हो तो और अच्छा है, इनको औट लें। इसका रस देसी घी में मिला के औट दें और बच्चों की मालिश करें, तो इससे सर्दी बच्चों की दूर रहती है और निमोनिया की शिकायत नहीं होती है। निमोनिया हो तो इससे बहुत जल्द ठीक होती है। तो इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएं और वीडियो को शेयर करें। नमो बुद्धाय।